ऐसी बात बताऊंगा आप भी कहोगे खतरनाक है सर। दो त्रिभुज आपके सामने, 17 17 30 इसकी भुजा, दूसरे की 17 17 16, दोनों संधिबाहु त्रिभुज है। किस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्यादा होगा? लपक के कहोगे सर इसका ज्यादा होगा ना भाई, दोनों का एरिया बराबर होगा। आप ये समझो कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो भुजाएं बराबर होती हैं, 2b अगर आप यहां से हाइट डालोगे तो आधा आधा हो जाएगा, ये b और ये b। एरिया क्या होता है 1/2 बेस 2b गुणा हाइट, 2 से 2 कट जाएगा b गुणा h, यानी कि आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया मतलब इन दोनों की गुणा। अगर आप यहां पे ध्यान से देखो तो ये जो त्रिभुज है 17 17 30, हाइट डालोगे आधा आधा 15 15 हो जाएगा, 17 15 8 ट्रिपलेट। यहां हाइट डालोगे 17 17 16, आधा आधा हो जाएगा 8 8, तो ये 8 है, ये 17, हाइट 15, दोनों का एरिया 8 गुणा 15, 15 गुणा 8 क्या बराबर नहीं आया? तो इन दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होगा। है ना गजब की बात। लाइक कर दो वीडियो को।